Hello all, Assalamu alaikum. Today I am going to share some yummy, tasty and healthy recipe. हेलो दोस्तों, आज हम वैरायटीज ऑफ मफिन्स बनाएंगे जिसे देखते ही खाने को दिल करे। मफिन्स बनाने के लिए हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए मैदा, बटर, शुगर, एग्स, बेकिंग पाउडर, रोज इमल्शन, पाइनएप्पल इमल्शन, वेनिला एसेंस। जनरली हम केक का बैटर विस्क से, स्पैचुला से या बीटर से बनाते हैं, तो आज हम मिक्सर जार से बनाएंगे जो आसानी से बिना ज़्यादा वक्त गवाए बैटर रेडी हो जाएगा। हमने मैदा और बेकिंग पाउडर छानकर लिया हुआ है। अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आ रही हो तो लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। प्रेस द बेल आइकॉन। हम बैटर को 5 हिस्सों में बांट देंगे। पहले बैटर में हम पाइनएप्पल इमल्शन डालेंगे। इस इमल्शन में कलर और एसेंस दोनों रहते हैं। दूसरे बैटर में हम रोज इमल्शन डालेंगे। इस इमल्शन में कलर और एसेंस दोनों रहते हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तीसरे बैटर में हम वेनिला एसेंस डालेंगे। इसे भी अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे।
चौथे बैटर में हम चॉकलेट एसेंस, कोको पाउडर और चॉकलेट सिरप डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हमने रोज शेप का सिलिकॉन मोल्ड यूज किया है। मोल्ड को हम ऑयल या घी से ग्रीस करेंगे। इसी तरह से हम वैरायटी ऑफ फ्लेवर्स के मफिन्स बना सकते हैं। हमने माइक्रोवेव ओवन को प्री हीट पर रखा हुआ था। अब हम इसमें सिलिकॉन मोल्ड रख देंगे। ये आप देख सकते हैं केक का टेक्सचर स्मूथ, स्पॉन्जी और सॉफ्ट बन चुका है।
पांचवा बैटर हमने ग्रीन कलर का इस्तेमाल करके एक मफिन पहले से ही बनाया हुआ था। इसका यूज हम लीव्स बनाने के लिए करेंगे। ये बनकर तैयार हो गया अपना रोज शेप डिफरेंट फ्लेवर ऑफ मफिन्स। थैंक यू ऑल फॉर वॉचिंग माई वीडियो। होप सो आप सबको पसंद आया हो। जाने से पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।